कुछ नहीं कर रहे, कुछ नहीं कर रहे। शी इज़ 3-year-old गर्ल एंड यहाँ पे हम देख पा रहे हैं दिस कॉब एंगल इज़ 25 डिग्री, द सेम दिस इज़ ऑल्सो, एंड ये दिस इज़ बिफोर, दिस इज़ अ प्री ऑपरेटिव स्कैनिंग एंड दिस इज़ अ पोस्ट ऑपरेटिव। तो हम देखते हैं इसको हम क्या चेंजेस दे सकते हैं। पहले हम असेसमेंट कर लेते हैं और उसके बाद हम इसका अलाइनमेंट करते हैं बच्चे का। यस बेटा, उल्टा लेट जाओ, आराम से उल्टा लेटो, टमी पे आ जाओ। शावन ये बंद करना है एक बार, है ना। दिस वी कैन सी राइट एंड लेफ्ट, राइट इज शॉर्टन कंपेयर टू लेफ्ट, ठीक है, शॉर्टन है। थोड़ा सा आपको वाइड एंगल लेना, ऊंचा लेना ऊपर से ना। दुखता है यहाँ पे, पेन होता है, दर्द होता है, होता है। Sacrum, this is one side. Here this is shifted, one side. It's left side shifted and it's rotated. थोड़ा सा मोबिलाइज कर लेते हैं फर्स्ट। सांस लो बेटा, छोड़ो, सांस लो, छोड़ो, बस अब आराम से लेट जाओ, ठीक है। ठीक हो पक्का? क्या नाम है आपका? हाँ, शर्मा। सांस लो, छोड़ो छोड़ो छोड़ो, सांस पूरा अंदर लो बेटा, अंदर छोड़ो, सांस लो, पूरा सांस अंदर, डीप ब्रीथ, छोड़ो छोड़ो छोड़ो, सांस लो, छोड़ो, थोड़ा सा मोबिलाइज करते हैं फर्स्ट, इसको अलाइन करते हैं। बस बेटा, बस बस, कुछ नहीं। गुड गुड, स्ट्रॉन्ग कर लो, स्ट्रॉन्ग कर लो। सांस लो, छोड़ो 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 छोड़ो, बस सांस लो, छोड़ो, बस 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 हो गया। थोड़ी सी दिस इज लो, दिस इज हाई, वन साइड इज लो ना, दिस इज हाई। क्या हुआ जनरल इस किस और लीड के लिए ये और नीचे लीड के लिए टेडी होके फिर बाद में पे पतला होने लगा। ऑपरेशन चल रहा है, दो ऑपरेशन हो गया। दिस इज इक्वल ना, बराबर है, ठीक। बेटा सीधा लेट जाओ, आराम से सीधा लेटो, सीधा लेटो। चलो मुझे नाम बताओ और आपको कौन कौन से टॉयज पसंद है वो बताओ। कौन सा टॉय पसंद है? डॉल हाउस, डॉल हाउस चाहिए, ठीक है। उसकी वजह से क्या है कि अगर अभी उसको ड्रिंक नहीं कराते
सांस लो। सांस लो बेटा, सांस लो, सांस लो, सांस लो, सांस लो। वाह, मजा आया, मजा आया ना? स्ट्रॉन्ग गर्ल है ये, स्ट्रॉन्ग गर्ल। मजा आया? मजा पढ़ना पड़ेगा मुझे। डॉल हाउस पक्का लेके अच्छा लाओ, छोड़ दो। डॉल हाउस दिला दो सर आज। हम भेज देंगे, नहीं तो अब बेटा रोएगा तो मैं कैसे ट्रीट करूंगा। वीर के पास जाना है आज, वो वेट कर रहा है घर पे। एक गणपति और ले आओ तुम दोनों। रिलैक्स, बस देखो देखो यार, सिम टाइट है बच्चे का। रोते नहीं, स्माइल करो, एक हंस के दिखाओ कैसे। ये वेरी गुड। सांस लो, सांस लो, सांस लो। अपनी नेक घुमाओ दोनों तरफ। ये आगे सेट हो, आगे सेट हो। ये देखिए पूरा टाइट है ये हमें थोड़ा सा लूज करना है घर पे। ये मसाज आप छोड़ पे करना है, देखो। अच्छा लो, हाथ दिखाओ, अपना हाथ दिखाओ। कुछ नहीं कर रहे, कुछ नहीं पता, कट के बुला रहे हैं। इधर देख, देखो। वाह, देखो ये देख, ऐसे बस कुछ नहीं, बस कुछ नहीं कर रहे हैं। बस गर्दन के पीछे लो हाथ। पापा यही है करने। या आप हाथ में हाथ लॉक करो, ऐसे कर ले, ऐसे हाथ मत लॉक करो, हाथ मत मैं लॉक यही करो। हूँ, मैं यही हूँ बेटा, ढीली हो जा। अरे बस बस मैं यही बेटा, हूँ। मेरे को भी ऐसी एक बेटी है छोटी सी। रो रही है। सी सीधे ले। यहाँ से होल्ड करो, ये होल्ड नहीं, ये होल्ड करना। इसको टाइट और इसको स्लाइड। ढीला छोड़ दे बेटा, पाँव सही कर ले तेरा। बिल्कुल ढीला छोड़ो, छोड़ो। सांस लो बेटा, सांस लो, सांस ले ले, सांस ले ले बेटा। बस बेबी, बस कुछ रोते नहीं है, रोते नहीं है। बस बस बस, छोटा बच्चा है यार ये तो बिल्कुल। कुछ नहीं। मसाज ही कर देगी बैक की। दिस इज बेटर देन बिफोर। तो ऊपर से सेट कर दो। इधर टर्न करो, इधर टर्न करो, मैडम आप टेंशन नहीं कीजिए, इससे छोटा बच्चा होता है। सीधा लेटो, ये टाइट है। ये रे पापा, ये रे बेटा, स्लो मत करो। ये लो भाई, व्हाट्स योर नेम? नाम बता दो मुझे वापस एक बार। इदम शर्मा। अरे वाह, और दूसरा नाम भी तो वो तो नहीं बताया। एक नाम और भी तो है। एक नाम और भी तो वो तो नहीं बताया। ये तो देखो, वो देखो मैम क्या कह रही है। देखो दीदी क्या कर रही है, उधर देखो दीदी को, देखो देखो दीदी को। बस
सो ही गया। सर ये देखिए सर। हाँ देखते हैं आप। ये देखिए दोनों मिलाइए, इसको थोड़ा सा अपने को ये एक्सरसाइज करना चाहिए। सीधा रखिए, मिला के देखिए आप दोनों को एक बार साइड। वेट, इन दोनों को मिला के देखिए, ये काम मिला है? आप ही लाइन मारें। समय लें, थोड़ा सा लगेगा लेकिन आ जाएगा ये हल्का सा रोकिए। मैम देखिए अब देखिए बेटर हुआ है पहले से, ठीक है? हो जाएगा बेटा, हो जाएगा। ला रो मत ये ले। कुछ नहीं कर रहे यार, ये नूडल्स आ गए। ये ले, चलो बैठो बस, ठीक है? ये ला, नहीं ला, वो एक चॉकलेट और। पापा है। और आप ये करोगे, ये खींचना है आपको ऐसा। इसको आपको थोड़ा मसाज करना है ऐसा। और आगे अब रोबोट बेटा देख, बेटा लेके आओ ना वहां से। हां क्लैपिंग करो। स्ट्रॉन्ग बन गई लड़की तो, बहुत अच्छी लड़की स्ट्रॉन्ग बनती है।